સમા વિસ્તારમાં આવેલ કેનાલ પર સોનલ પેનલ ધોવાનું કામ કરતો શ્રમજીવી યુવક કેનાલમાં પડી જતા ગુમ થયા હોવાનો બનાવ બન્યો છે પ્રાપ્ત વિગતો મુજબ સમાવિસ્તારમાં રહેતો ચંદ્રેશ અગ્રવાલ નામનો એકત્રીસ વર્ષીય યુવક સમાછાણી કેનાલ પર આવેલી સોનાર પેનલને ધોવાનું કામ છેલ્લા સાત વર્ષથી કરતો હતો ગઈકાલે રાત્રે તે પેનલ ધોવાનું કામ કરી રહ્યો હતો તે દરમિયાન એક પેનલ તૂટતા તે નીચે પાણીમાં પડ્યો હોવાની માહિતી મળી છે મોડી રાત સુધી યુવક ઘરે નહીં આવતા તેના પરિવારજનો શોધમાં લાગ્યા હતા બનાવ અંગે સમા પોલીસ અને ફાયર બ્રિગેડ દ્વારા કાર્યવાહી કરવામાં આવી છે ફાયર બ્રિગેડની ટીપી તેમની ટીમ દ્વારા રાત્રે શોધખોળ કર્યા

जो भाई यहाँ पिछले पाँच सात साल से पाँच सात साल से यहाँ पर काम करते थे और उनका काम था कि ये पैनल धोने का जो पैनल है उनको साफ़ करने का वो पाँच चार पाँच लोगों की टीम थी है, तो चार पाँच लोगों की टीम में क्या कल के दिन कोई नहीं आया था सारे एबसेंट थे तो कॉन्ट्रैक्टर ने उनको ज़बरदस्ती प्रेशराइज़ करके उनको नहीं आना था ज़बरदस्त प्रेशराइज़ करके उनको बुलाया और बुला के और उनको काम सौंपा गया अब काम सौंपा गया तो उसमें कोई भी पहली बात तो कोई भी उनकी मतलब रक्षा की उसमें सिक्योरिटी नहीं थी ना लाइफ जैकेट थी ना भाई को तरना आता था ना वोटिंग थी कुछ भी कोई इसमें रक्षा की सिक्योरिटी नहीं थी उसके बाद में भी वो काम करते कर कर रहे थे तो जो पैनल थी इतनी सड़ गई हैं कि आपने भी देखा होगा कि वहाँ सारी सारी इसमें पैनलों पर होल हो गए हैं तो इतनी सड़ी हुई पैनलों के ऊपर जब बंदे को काम लगाओगे तो एक्सीडेंट तो होना ही है तो उसकी वजह से बंदा सीधा ही सीधा केनाल के अंदर चला गया अब केनाल के अंदर चला गया पिछले ये साढ़े आठ रात को साढ़े आठ नौ बजे की बात है और अब बारह बज गए लेकिन अभी तक उसके उसका कोई अता पता नहीं है तो ये तंत्र की निष्काजी है कि तंत्र बहुत स्लो गति से एकदम कछुए की गति से काम कर रहा है जबकि हकीकत में इस तरह की कोई घटना घटी होती है अगर कोई बड़ा घर का बच्चा होता तो तंत्र एक दो घंटे के अंदर ही उसकी डेड बॉडी अभी तक साथ में आ जाती है या जो जिंदा है कि मुर्दा है वो मालूम पड़ गया होता लेकिन आज पंद्रह घंटे के बाद में भी अभी तक उसका कोई अता पता नहीं है और तंत्र एकदम कछुए की गति से काम कर रहा है ना गोता एक भी गोता, गोता खोर दिए हुए हैं एक भी और दो एक या दो वोट काम कर रही है इतनी लंबी मल... कैनल है लंबी कैनाल है बीस बाईस किलोमीटर की तो उसके अंदर से इस तरह का काम होना यानी बड़ी प्रॉब्लम वाली बात हमारी मांग है कि पहली बार तो बच्चे की डेड बॉडी या जिंदा है या मुर्दा है उसकी डेड बॉडी मिलनी चाहिए या उसका जीता जी हाजिर होना चाहिए उसके बाद दूसरी मांग है कि जो तंत्र ये जंत्र ने जिस कॉन्ट्रैक्टर को कांटेक्ट दिया है उस कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर बड़े से बड़ा तगड़े से तड़े एक्शन हो जो कायदे के न्याय हो और तीसरी मांग है कि जो बच्चा है अब वो गया है तो उसका क्या उसके परिवार का क्या क्योंकि तीस साल की उम्र में जो जनरली जुबान भी उम्र होती है और नई जिसके ऊपर माँ बाप का सहारा कौन अब अब माँ बाप का सहारा कौन उसके जो भी तंत्र के सामने तंत्र है या इसमें कॉन्ट्रैक्टर है जो भी है उसका तंत्र उससे मानसिक सपोर्ट करके और ઘટનામાં એવું છે કે કાલે રાતના આઠથી નવની વચ્ચે એક ચંદ્રેશ નામનો છોકરો પેનલ સોલર સાફ સફાઈનું કામગીરી કરતો હતો તે કામગીરી વખતે અંદર પડી ગયેલો છે અને ત્યારથી લાપતા છે તો એની શોધખોળ ચાલે છે કાલે ફાયર બ્રિગેડને કોલ મળતા ટીમ રવાના થઈ ગઈ હતી ને ત્યારથી અત્યાર સુધી કામગીરી ચાલુ છે કન્ટિન્યુ ના બોડીનો તો આપણે અંદાજો ના લગાવી શકીએ કઈ કેટલા દિશામાં ગઈ છે શું છે પણ શોધખોળ ચાલુ છે આપણી કામગીરી સમાચારોના સતત અપડેટ મેળવવા માટે લોકમત ન્યૂઝને યુટ્યુબ ઉપર સબસ્ક્રાઇબ કરો બેલ આઇકોન દબાવો અને અમારી સાથે જોડાયેલ રહો ફેસબુક ઇન્સ્ટાગ્રામ અને ટ્વિટર ઉપર